लास्ट टॉपिक है हमारा एंड लास्ट लेक्चर क्रिमिनोलॉजी का। इसके अलावा कुछ टॉपिक्स हैं जो आपने खुद पढ़ने इदारे हैं, एएनएफ है, एफआईए है, नैब है, कुछ इंटरनेशनल है, इंटरपोल है, यूरोपोल है, इस तरह की चीजें। ये सारा पेपर हो गया पहले लेक्चर में क्राइम सारे करवाए मैंने पहले एक दूसरे का, अब आप नहीं आए तो मैं क्या करूँ उसमें। मैंने सारे नोट्स दिए क्राइम से भाई, जिस दिन मैंने थ्योरीज पढ़ाई है उसके साथ मैंने वो भी ब्रीफ किया है, साथ नोट्स भी दिए हैं। आपने मेरा थ्योरी सारा लेक्चर लिया था, आई थिंक यू हैव नॉट अटेंडेड। पढ़ाए हैं वाइट कॉलर क्राइम्स, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम्स, रैकेटीरिंग, सेवन टाइप ऑफ क्राइम्स मैंने डिटेल में पढ़ाए हैं। मॉडर्न लॉ एनफोर्समेंट एंड क्राइम प्रिवेंशन, इसमें हम दो चीजों को डिस्कस करेंगे। एक है इंटेलिजेंस लेड पॉलिसी, एंड सेकेंड है कम्युनिटी पॉलिसी। ये दो इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट हैं, दो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं। अब आप इसके बाद अगर सिर्फ इदारे कर लेते हैं जितना मैंने करवा दिया है, तो इंशाल्लाह आपका 100% पेपर साल हो जाएगा। तीन है नेशनल इंस्टीट्यूशन जिनमें नैब है, एफआईए है और एएनएफ है, एंटी नार्कोटिक्स फोर्स, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, नेशनल कॉन्टिब्यूटिंग ब्यूरो, और तीन चार इंटरनेशनल जिनमें यूरोपोल है, इंटरपोल है, यूनिसेफ है, यूएनएफपीए है। सारा सिलेबस में लिखे, मैं लिखवा भी देता हूँ। एक क्वेश्चन और है क्रिप्टो करेंसीज एंड मनी लॉन्ड्रिंग, ये मैं ईमेल कर दूंगा आप लोगों को, इसमें मटेरियल ढूंढ के भी मेरा टाइम नहीं मिला, उसको पढ़ लीजिएगा, आ सकता है आपको 5 मिनट। किसके रेफरेंस? बड़े लेक्चर काफी है, उसमें क्या लेक्चर लेना है आप? चलें देख लेंगे, अगर लेक्चर के काबिल हुआ वो टॉपिक तो मैं लेक्चर भी दे दूंगा, कोई इशू नहीं। इंटेलिजेंस लेड पॉलिसी, आपने पहला लेक्चर लिए नहीं है। इंटेलिजेंस लेड पॉलिसी जो है फिलोसफिकली क्लोज टू सेवरल अदर क्राइम फाइटिंग फिलोसफीज है। क्राइम फाइटिंग फिलोसफीज मीन यू नो इन क्रिमिनोलॉजी we discuss about the causation of crime as well as its prevention strategies. So prevention strategies either through changing the scenario, through changing the local environment, or by imposing the punishments with harder degree. The purpose of all the thing is to prevent the crime. And this is called the crime fighting philosophies. All these things have philosophies behind them that we have discussed in the theories of the crime. Now, problem-oriented policy, ये भी एक philosophy है। फिर उसके बाद computer statistics है हमारी। Computer statistics tell us about the crime statistics, that which type of crimes are prevalent in which area. Yearly analysis, monthly analysis, geographical analysis, spatial analysis, and many other modeling techniques are being employed between the causation of the crime and type of crime in some society, in some locality. And community policy, we will also discuss community policy here. So these are different philosophies: intelligence led policy, problem oriented policy, and community policy. It is closest to problem oriented policy and to some degree accountability mechanism of computer statistics.
but it is different from these two. In problem-oriented policing means whenever there some problem arises, you have to exercise the policing power. In community policing, the police is highly linked with the community. Whether some members are the regular part of police force or have daily meeting, daily discussion with the police force, that keep an eye upon different types of things. But in intelligence-led policing, their things are quite different. How? You know, intelligence-led policing defines a strong role by analysis similar to computer statistics, establishing it as the basis for decision-making that follows. In intelligence-led policing, sometimes there are certain crimes that are not in the eyes of the public, that are not in the eyes of the you can say community police. They go further. I can cite an example. For example, the local people tell that some youngsters, you can say a gang of criminals, sit at some place that cause problem to the society, to that stream, the residents of that community. But they don't know about some drug traffickers who are present in that community. So intelligence-led policing can go to them, can trace them, and tell them how to handle them. Baat samajh aayi? So, problem-oriented policing, you know, is a bottom-up philosophy. Problem-oriented or community policing is a bottom-up philosophy. Or at the bottom line, the people and the policemen who are serving in that place, they tell about the crime to the upper level person, that this crime is happening here. Whereas intelligence-led policing is contrary to it, is converse to it. It is up-bottom philosophy, that from the upper side, from the intelligence agencies, from the people who are sitting in the intelligence wing of the police, they tell about certain crimes that are known, not known to the local people. They detect the thing, they detect the criminal, they detect the crimes that are not apparent, that are not visible, and they suggest certain type of measures in order to reduce those crimes. Ab aapko intelligence-led policing or community policing mein farak samajh aa gaya ya abhi bhi nahi aaya? Lagta nahi aaya. Community policing jo hai, iska concept jo hai 1960s mein aaya tha USA mein. इसमें यह है कि आपने, अगर आपने से कोई बंदा फॉरेन कंट्री में रह के आया या आपने जो इंग्लिश मूवीज देखी होंगी, तो वहाँ एक काउंटी पुलिस होती है और एक फेडरल पुलिस होती है, स्टेट पुलिस डिपार्टमेंट होती है. काउंटी पुलिस जो है उस काउंटी या उस कम्युनिटी की अपनी पुलिस है लोकल, जिसने लोकल पीपल के प्रॉब्लम्स को देखते हुए उनको सॉल्व करना है कि वहाँ क्या प्रॉब्लम अराइज हो रही है. जो इंटेलिजेंट लैंड पुलिसिंग है, दैट इज सिटिंग एट द अपर लेवल एंड दे आर सीइंग द ट्रेंड्स इन द सोसाइटी, दैट व्हाट टाइप ऑफ क्राइम्स आर प्रेजेंट, दैट फॉर व्हिच द लोकल पीपल आर नॉट अवेयर. बात समझ आ गई? आप यूं कह सकते हैं कि जैसे हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, पुलिस का एक पोर्शन होता है जिसको हम कहते हैं CIA विंग, ठीक है, या खुफिया विंग जिसको हम कहते हैं हमारे पाकिस्तान के अंदर. जब आप CSP ऑफिसर बनती होंगे तो पुलिस का एक डिपार्टमेंट आपकी वेरिफिकेशन करेगा, ठीक है, वो हर एक चीज का रिकॉर्ड रखते हैं और उस रिकॉर्ड में वो क्राइम्स का भी रिकॉर्ड रखते हैं. इसको कहते हैं इंटेलिजेंस लेड पुलिसिंग. आप समझ आइए बात. इंटेलिजेंस लेड पुलिसिंग अलाउ पुलिस डिपार्टमेंट टू यूटिलाइज डेटा एंड इंफॉर्मेशन इन ऑर्डर टू बेटर इवैल्यूएट क्राइम एंड इश्यू, allowing top decision makers to efficiently and effectively allocate resources and develop crime fighting strategies. They talk to the local areas. Rather they use the data, rather they use the information from their own sources, rather they see the crime environment, rather they see the socio-economic conditions of the country, rather they see the trends of the crime in the past and make similarities that this sort of crimes can grow in the society. And then they direct the local authorities
by checking, keeping an eye upon those clients and checking them. They make the strategies, and as I have said, that it is a top-down philosophy, top-bottom philosophy. The things are seen at upper level, and then they are communicated to the lower level with a strategic solution. आप कुछ समझ आई क्या? अभी भी नहीं आई सर? ओके, इंटेलिजेंस लीडिंग लेड पॉलिसी आल्सो रिटेन डिफरेंस फ्रॉम कम्युनिटी पॉलिसी और इन इट्स ओरिजिनल फॉर्मुलेशन इंटेलिजेंस लेड पॉलिसी कुड बी कंसीडर्ड इनकंपैटिबल विद टेनेट्स ऑफ द कम्युनिटी पॉलिसी फिलॉसफी हाउ कम्युनिटी कॉन्टैक्ट एंड एम्पावरमेंट दे हैव नो कॉन्टैक्ट विद द कम्युनिटी दे हैव no actual contact with the local people. Rather, they are just seeing the statistics, rather they are just seeing the information from the media sources, from their own reliable sources, rather they are just seeing the socioeconomic conditions of the country, rather they are just seeing about the network of drug traffickers in the country, are the cyber crime issues, okay? Upon the basis of that, they take the things further in order to apprehend the real companies. No. भाई community के problems का इस तरह कि ये different type of crimes जो community के इलम में नहीं है उनके बारे में बताती है. For example, आपके मोहल्ले के अंदर एक drug trafficker बैठा हुआ है but no one knows about him. तो they know about him. How? Either through some agency, either through some their personal information source, either through some his activities that they are monitoring based upon his past evaluation, and then they will direct the local police or community police to keep an eye upon him or to apprehend. आप समझ आई है बात? इसका ये भी तो हो सकता है कि नहीं, आइडेंटिटी शो करवाना कोई इशू नहीं है इसमें. आइडेंटिटी शो करवा भी सकते हैं. मेरे कहने का मकसद यहाँ पे ये है कि उनकी जितने भी वर्किंग है वो इंटेलिजेंस लेड है. इंटेलिजेंस लेड मीन कि जो उन्होंने अपने सोर्सेज से इंफॉर्मेशन ली. कम्युनिटी पॉलिस उसके कंट्रेरी है. कम्युनिटी पॉलिस ने कम्युनिटी में रहना है, लोगों से मिलना है, लोगों के मसाइल को सुनना है, उसकी बेसिस पे उन्होंने सोल्यूशंस करने. एंड इवन जो कम्युनिटी पॉलिसिंग होती है उसकी जो पावर्स हैं वो डिसेंट्रलाइज्ड हैं. मींस कि मोस्ट ऑफ द डिसीजंस आर बेस्ड अपॉन द लोकल ऑफिसर हु इज वर्किंग देयर दैट व्हाट टू डू. आप समझ आ गई बात? नाउ वेयर कम्युनिटी पॉलिसिंग एम्फसाइज पॉलिसिंग टू द नीड एंड डिजायर्स ऑफ द कम्युनिटी, इंटेलिजेंट पॉलिसिंग इज प्रोसेस व्हेरबाय स्ट्रेटजी एंड प्रायोरिटीज आर डिटरमाइंड to a more objective analysis of the criminal environment. मैं बार-बार वही बात कर रहा हूँ कि local policing works based upon the local community requirement. Okay, while the intelligence-led policing works on a subjective analysis that is based on the crime environment. कि ये crime क्यों हो रहा है? इसके पीछे perpetrator कौन है? इस crime का impact कितना बड़ा है? There are so many crimes that the local people don't know. This intelligence net policing go for monitoring such crimes. आप बात समझ आ रही है? No. सर इसमें local जो हैं administrator वो नाजिम है या SSP वगैरह तो इसमें intelligence net policing नहीं community policing में हमारे तो यहाँ community policing है ही नहीं पूरी. हमारे यहाँ मुकम्मल community policing नहीं है. police department अपने तौर पे वर्क कर रहे हैं. ठीक है, उसमें क्या है या तो आप बताएंगे या वो पेट्रोल कर रहे हैं रात को किसी क्राइम को देखते हैं. ये भी सारी सेंट्रलाइज्ड है ना. बेसिकली जो कम्युनिटी पॉलिसिंग होती है उसमें जो होता है कि पुलिस के साथ जो लोकल पीपल हैं उनका डायरेक्ट इंटरेक्शन है. कुछ हद तक हमारी पुलिस कम्युनिटी पॉलिसिंग में आती है के बाद दफा इनकी लोकल जो मेंबर्स हैं नाजम वगैरह उनके साथ मीटिंग्स होती हैं, लेकिन 100% नहीं है. मोस्ट ऑफ द टाइम दे वर्क अपॉन द डायरेक्शन इशू टू देम. और जो कम्युनिटी पॉलिसी होती है उसमें जो लोकल इंचार्ज है ही इज ऑल इन ऑल देयर टू टेक डिसीजन रिगार्डिंग डिफरेंट इश्यूज.
जहाँ पे आपके डिसीजन उस बेस पे नहीं होते, रेदर थिंग्स गो टू द कोर्ट। मसलन जो छोटे मोटे मैटर्स हैं कम्युनिटी पॉलिसिंग के अंदर, यूएसए में है, यूके में है, वो कोर्ट में नहीं जाते, कम्युनिटी पॉलिसी उनको सॉल्व करती है, और जो डिसीजन है दे आर एट द डिस्क्रिप्शन ऑफ द कम्युनिटी पॉलिसी ऑफिसर। यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे एक बात तो ये कि पॉलिस पे हमारा बिलीफ नहीं है हमारी सोसाइटी में। दूसरी बात यह है कि यहाँ पे बहुत सारे लूप होल हैं। लूप होल में ये कि जिसको पुलिस एडवांटेज नहीं देगी, ही विल गो टुवर्ड द कोर्ट। तो दैट इज व्हाई यहाँ हमारी पुलिस पूरी तरह एफिशिएंट कम्युनिटी पुलिसिंग। आप समझ आ गई बात? इसमें भी आपने डायरेक्ट पुलिस को तो नहीं बता रहे, आप तो गवर्नमेंट को बता रहे। मैं बात ये कर रहा हूँ कि कुछ हद तक चीजों को उधर को लेके जाया जा रहा है। अब मैं आपको इसकी एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। छोटी सी एग्जांपल ये है कि हमारा बिलीफ या हमारा ट्रस्ट नहीं है पुलिस, हम अवॉइड करते हैं चीजों को करने। लेकिन आप उन कंट्रीज में चले जाए तो देयर पीपल कॉल द पुलिस वेरी फ्रीक्वेंटली एंड पुलिस स्पीक्स टू देम। इवन बाद ऑफ ऐसा होता है कि आप नहीं जाते, यू आर sitting outside your house, police officer will come to you while going. He will ask not only about your problem, rather the problem of other person who are residing in that community in a very friendly way. समझ आ गई बात? यहाँ पे तो जो पुलिस में भर्ती हो जाए पूरा मोहल्ला उसे डरने लग जाता है कि मेरे साथ कुछ भी किया जा सकता है। वो भर्ती भी तो पैसे दे के होता है। क्या? भर्ती भी तो पैसे दे के होता है ना? बस यही इशू है ना? बस यही, इसलिए मैं यहाँ की पुलिस को ट्रूली कम्युनिटी पुलिस नहीं ना कह रहा। उसके रीजन मैं आपको बता देता हूँ, पेपर में नहीं लिखता। इट इज पॉसिबल दैट क्राइम रिडक्शन प्रायोरिटीज कैन डिफर फ्रॉम द नीड्स ऑफ कम्युनिटी। फॉर एग्जांपल, जैसे मैंने आपको अभी एक एग्जांपल दी कि लोकल कम्युनिटी जो है इट इंडिकेट टू द पुलिस ऑफिसर दैट सम यंग पीपल हैंग आउट इन द स्ट्रीट एवरी डे एंड कॉज प्रॉब्लम टू द अदर पीपल। But they may be unaware that an organized drug ring operate in the same neighborhood. जो example मैंने अभी दिया है कि हो सकता है कि जो local people हैं, even the community police हैं, it is not aware that a drug trafficking network that is operating in that area. So the markedness of this group, the pointing out of this group will be done by the intelligence network. Okay? Now, how the intelligence-led policing works? Intelligence-led policing actually works in a trial. What is that trial? Intelligence, decision makers, and criminal environment. डिसीजन मेकर्स कौन है? द लेजिस्लेशन, द सिटी पुलिस ऑफिसर। ओके, इंटेलिजेंस लेड पॉलिसी, विंग ऑफ द पुलिस डिपार्टमेंट आर सेपरेट पुलिस डिपार्टमेंट दैट वर्क्स बेस्ड अपॉन द इंटेलिजेंस। क्राइम एनवायरनमेंट, एनी एरिया, किसी भी एरिया का हो सकता है। तो इसके अंदर जो है सबसे पहली चीज ये है कि डिफरेंट लेवल ऑफ पॉलिसिंग क्रिमिनल एनवायरनमेंट टू बी स्टडीड में बी डिफरेंट। फॉर एग्जांपल, अगर एक लोकल रूरल पॉलिस स्टेशन है तो वहां पे एक डिफरेंट क्रिमिनल एनवायरनमेंट होगा टू कम्पीट विद कंपेयर टू नेशनल स्ट्रेटेजिक ड्रग यूनिट। अब जो ANF है, एंटी नारकोटिक्स फोर्स है, आप समझेंगे ये एक तरह की इंटेलिजेंस लेड पॉलिसी है। तो इसका पर्पस क्या है? जस्ट टू वर्क अपॉन द ड्रग रिलेटेड इश्यूज। ओके, लेकिन अगर आपका एक लोकल पुलिस स्टेशन किसी विलेज का है तो उसने किस चीज को डील करना है? मवेशी किसके चोरी हुए, बंदा किसने मारा है, किसका मारा है, किसी की फसल को आप किसने लगाई, क्या मोटिव है उसके पीछे, या कोई होमिसाइड का केस है तो कैसे हुआ है, या कोई एक कोई वोकल डेथ
सीन मिला, कोई डेड बॉडी मिली है, उसकी डेथ किस तरह से हुई। तो इन सारे मतलब मेरे कहने का मकसद यह है कि जो डिफरेंट टाइप ऑफ पॉलिसिंग है, उसके डिफरेंट ऑब्जेक्टिव है, उसका डिफरेंट क्रिमिनल एनवायरमेंट। इसी तरह अगर हम बात करें कि हमारी जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज की पॉलिसी है, उसका जो है वो और इवन मेट्रोपॉलिटन सिटीज के अंदर आप देखेंगे फैसलाबाद जो मेजर डिविजनल पॉलिस स्टेशन है, आप उसके विदिन सिटी मोटिव और है, सिटीज के साथ साथ जो विलेजेस हैं उनके और है। अर्थना का थाना सिटी थाना सदर, अब थाना सिटी किस चीज को डील करता है, अर्बन एरियाज की प्रॉब्लम। अब अर्बन एरियाज का क्रिमिनल एनवायरमेंट और है, जैसे मैंने क्राइमेड अर्बनाइजेशन पढ़ाई, रूरल एरियाज का जो क्रिमिनल एनवायरमेंट है वो और है। मीन्स कि किसी जगह पे किसी तरह की क्राइम है, किसी जगह पे किसी तरह की क्राइम, और हर तरह के क्राइम के पीछे मल्टीपल फैक्टर्स हैं। आपका लोकल ज्योग्राफिक एरिया क्या है, वहां पे किस तरह का जो है वो एक्टिविटीज है, लोगों का एजुकेशनल लेवल क्या है, लोगों की इकोनॉमिक कंडीशन क्या है, लोगों का लिटरेसी रेट क्या है, वहां पे जो है उनके आपस के जो है वो कल्चरल इश्यूज किस तरह के। फॉर एग्जाम्पल द प्लीज पॉलिसिंग प्रॉब्लम इन द एरियाज वेयर द मिनोरिटीज आर लिविंग, where the minorities are also living, they will be different from where the minorities are not. समझ आ रही? क्यों कि जहाँ पे minorities जा रही है, वहाँ पे blasphemy में केस जो है, वो भी आएंगे वहाँ के criminal environment। अब बात समझ आ रही है नहीं ना? तो principle remain the same. There are significant differences in the type of criminal environment. Each level is faced with a challenging situation that is dynamic. And you people must keep in mind that crime environment or criminal environment, according to the changing pattern of crimes, always remain dynamic. Because when a criminal is apprehended for a certain crime, he tries to find the next way to do the crime, in which he could not be spied, in which he could not be traced of. So, this criminal environment, whether it is for the community policy, whether it is for intelligence-led policy, whether it is for problem-oriented policy, it is always complex and dynamic. And the priorities of each type of these policies are different. So each of them work upon their priorities. Now, what the intelligent policy? If I define the intelligence, it is a value-added product derived from collection and possessing of our information relating to need, which is immediately or potentially significant in the CMB. For example, in community policy, whatever you see, whatever the problem you see in some society, you have to report it to apparatus. And you have to use the legal procedure to be initiated against the criminal. In order to apprehend him, in order to arrest him, in order to take him to the court for confession and subsequently his punishment. Okay, but for the intelligence-led policy, you have to change the circumstances so that the crime could not happen. How? For example, you have come to know that in certain area, a kidnapping group has been gathered, but still it has not done any activity. So what will be your purpose? Your purpose will be to disband that group, to take that in police custody, to keep an eye upon the situation, so that the crime could not occur. Ab baat samajh aayi hai nahi? So, intelligence, as I was talking, in broad view, could incorporate the views that it is a structure, it is a process, it is a product. So the model that I have shown you people here is basically to cover these two things. What are these two things? Criminal environment and the CMB. For example, you have been reported from somewhere that a vehicle is carrying some drugs to some specific area. So this intelligence-led policy will inform the decision maker
to impose a new condition for every vehicle to be checked at check post. Ab aap samajh aaye? But for community policing, the problem has occurred, and based upon that problem, you are going to stop it so that it cannot occur again. Or you have been uninformed that some sort of destruction is going to take place in the area. You go for the searches that where the those people with heinous aims have been hidden. Okay, so we can say from here that our intelligence-led policing works upon the top-down philosophy. Or we can also say it works for stopping the crime before it happens. Just based upon the observation, based upon the analysis of the criminal environment. For example, I can give you an example here. During the COVID lockdown, the community policing was more active. But what was the logic behind that? Because the analysis showed that the streets will be deserted, people will be mostly at their homes, and a condition like this can increase the street crimes. So these are decisions that are taken based upon the criminal environment and upon the prediction, about the past references. All this comes under the heading of intelligence networks. So after finding the information that a truck or vehicle with drug trafficking material has been moved from this place and is going somewhere, so you will go towards the decision makers to impose one more condition, the checking of each and every vehicle at the check post, so that this wouldn't reach to the destination. Okay? Another thing, the decision makers, operational and leadership ranks, they have the capability to impact on the criminal environment. They control the resources. Now, here one thing more comes, which is a problem. If in your community policy, the serving officer is experienced, he can tackle the things very effectively without the involvement of decision makers at his own discretion. But if it is someone on probation, newly appointed officer, he has to be guided. And who will guide? The intelligence that policing will inform the decision makers that will guide him to move in this direction for creating more. Now, the whole process that I have told you people, that we have a criminal involvement, we have the intelligent policing, we have the decision making, all these are linked in such a way that here is the interpreter. They need the criminal environment, so they could be called as interpreter, and they influence the decision makers. How? By giving their suggestions, by giving the conclusion that they have interpreted the facts. And now what will happen? The decisions will impact what? Decisions will impact the criminal. More penalties will be imposed. More check and balance system will be made. Certain things will be changed. The patrol of the community police will be increased in that area. Okay, the people will be warned against the fake calls. The people will be warned against having relation with strangers. The people will be warned giving their properties to the rent to unauthorized person without information, without informing the police. So all these things, they will be done by the decision makers. And ultimately, after doing so many checks and balances, after so many impositions, the criminal environment will change. Next, what will happen? You know, there is a changing pattern of the crime. They will try to find some other way to commit the crime, and the intelligence that policing will again lead to that. And they will, in the same way, in the similar fashion, will tell the decision makers,
and they will again do the same. They will make some other rules, some other condition. So in this way, this trial continues for increasing the activities, for increasing the situation towards peace under the changing scenario of the crime. आप बात समझ आई है, कुछ बेहतर समझ आ गई पहले. उसके बाद secondly जो है, it is community policy. In community policy, the concept of community policing has been around for a long time in US. It can be traced back up to 19th century. Primary purpose was to have police engaging with community to build strong relationship between its member and law enforcement. Basically, if we go back to the developed societies, if we study their history, how many people are studying US history? So you people have seen that if we go back about 100 or 150 years back, the US has a similar things that we have today. The agriculture, their law and order situation, their industry, everything was just like this that we are seeing nowadays. So at that time, the same we are facing, that we don't have trust upon our police. Their people had the same situation. At that time, the concept of community policing was originated, that there should be a strong link between the law enforcement agencies and the local community for effective curbing of the crimes. So, one of the earliest and major tactics was officers going on foot patrol to the neighborhood. Nowadays, this has evolved to department incorporating social media, community engagement system to share relevant local information. At that time, usually the police officer go to the main figures of the community by himself to ask about the problems. जैसे गांव में थानेदार आए तो वो या पटवारी के पास आता है या नंबरदार के पास आता है. तो same was there, but now the trends have changed due to technology. Now the police have made their social media cells, social media complaint cells, the police the phone numbers. Even I was studying one day that the biggest change in the police department came at the time when telephone was invented. Even the police gave the toll-free numbers to the public to call them about the crimes, to help them. So, in community policing, the basic theme is the involvement of local community at each and every level for curbing the crimes in the society. And this concept originally came in 19th century in the US. It has been integral strategy for cities having looked to combat violence, drugs and other criminal activities. So firstly, it was implied in the city areas, because you know the crimes are more frequent in the cities. I have discussed in my last lecture. Now, community policy is intended to prevent crime before it happens rather than responding to crime after it happens. Secondly, it focuses on creating safe social environment. And thirdly, it engages residents to determine which activities they are most affected. I mean to say, they mostly go on the local environment as well as the concerns of the local community. Upon the basis of that, for example, some residents complain to the police that in the night we see certain type of sounds in the streets. It looks like some people are tracing the things to break into some houses, or some criminal gang is getting acquainted with the local area. Then police will be alert. Community police, they will increase their patrol. They will deploy more number of persons at the street corners or at the squares of the city, of the community, for what? In order to go for the concerns raised by the local people. In this way, they can stop the crime from occurring. Okay? So I mean to say, the most important thing in community policy is the active involvement of community to tell their problems to the police.
so that they can be solved before the crime has been committed. Okay, but the first that I had taught is about the information that is gained through different sources by the police. बात समझ आ रही है नहीं? अब how we can implement community policing? Relying on community-based crime prevention by utilizing civilian education, neighborhood watch, other techniques, restructuralizing of patrol from an emergency response-based system to emphasizing coactive technique, means के patrol frequency को बढ़ाया है, patrol activity की timing को select किया है. आपने देखा होगा कि सारा दिन जो है वो ट्रैफिक वार्डन स्केल्स के अंदर खड़े गए हो, अगर वो भी तो वो साइड पे खड़े रहते लोग गुजर करें, लेकिन जब हॉट टाइम आते हैं, पीक टाइम आते हैं, तो दे आर कंट्रोलिंग द ट्रैफिक बाय देयर हैंड्स. इसी तरह किस लिए ऐसा करते हैं? उनको पता है कि दीज आर द पीक टाइम, इन दीज टाइम्स ट्रैफिक कुड ब्लॉक. ओके, सिमिलरली कम्युनिटी पॉलिसिंग जो है ये हार्ड टाइम्स और हार्ड एरियाज में ज्यादा एक्टिव. हार्ड टाइम्स वो टाइम्स जहां पे क्राइम होने के चांसेस ज्यादा, आपको किडनैपिंग के चांसेस हैं, किस वक्त ज्यादा होते हैं? सुबह 9:10 बजे 11 बजे, व्हेन द मेल हैव गॉन टू देयर वर्क, फीमेल्स आर अलोन एट द होम, द स्ट्रीट्स आर इन द साइलेंस मोड. तो एट दैट टाइम इट इज द हार्ड टाइम for the kidnapping cases, for the robbery cases. But if you see like the snatching of purses, dacoity on road, the peak times are which in which there is more traffic on the road, because everyone is in the hustle and bustle. For example, I don't know whether you people know or not, your metropolitan area of Faisalabad started from the Iqbal Stadium toward this end. This end of the university, and here is the Jinnah Colony, and on the other side toward the railway station. Here the police is very, very active during the early morning time when people go to schools and colleges, and in the evening time when the offices get off. Now you can question me how you came to know. About 2 or 3 years ago, one of my relative had a street gunpoint dacoity. So I talked to one of my friend who is in police. He told me that this area is very notorious for such cases in the morning peak time and evening peak time, because everyone is going with his own pace and he has no time, because everyone has to reach to his office or to his school, to his college. So I want to tell you people, there are hard time and hard cases in each community for certain type of police. So community police become active according to that, in order to observe the thing and stop the crime if it is happening at some place. Ab baat samajh aayi meri? More, in community policing, the residents have a more favorable view of their local police department. Means that their local police department will move according to the views of the people, because people will tell their problems to them, and the strategies will be formulated based upon the problems they are conveyed to the people. And another thing, improves trust between law enforcement agencies and them. That I am saying since the beginning, that community policing policy jo hai iske behind philosophy ye thi ki people should have a faith, a trust upon the police, and people should tell their problems to the police, that could be solved. आज आप देख रहे हैं, आप UK में चले जाएं, आप USA में चले जाएं, आप यूरोप में चले जाएं, वहां पे एक जो सिटी पुलिस होगी, अगर सिटी है, और उसके साथ एक कम्युनिटी पुलिस होगी. अक्सर जो सिटी पुलिस है उसको शेरिफ कहते हैं, मतलब हर सिटी में अपने अपने उन्होंने नाम रखे हुए, ठीक है, और उसके बाद कम्युनिटी पुलिस उसको काउंटी पुलिस कहते हैं. अब जो सिटी पुलिस है उनके 1, 2 या 3 ऑफिस होंगे, जबकि कम्युनिटी पुलिस के उनके हर जगह पे पेट्रोलिंग भी होगी, ऑफिस भी होंगे, और उसके ज्यादातर लोग जो है वो लोकल रेजिडेंट्स.
इवन मोस्ट ऑफ द टाइम उसमें उन्हें लोगों को भी भर्ती किया जाता है ऑन डेली वेजेस बेस या टेम्परेरी बेसिस पे कि वहां पे लाइन एडमिनिस्ट्रेशन को बेहतर किया जाए और उसके बिहाइंड पर्पस ये होता है कि लोगों का जो है वो पॉलिस पे एतमाद बढ़े क्राइम रेट कम हो। अब आप समझ आई ये गवर्नमेंटल डर होता है गवर्नमेंट नॉट गवर्नमेंट एवरीथिंग इज अंडर गवर्नमेंट बस उसमें ये होता है आपने एक कॉन्सेप्ट सुना होगा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप तो उसमें ये होता है कि लोगों पे कुछ एक्स्ट्रा टैक्सेस इम्पोज करती है गवर्नमेंट और उस टैक्स के अमाउंट से लोगों को पे भी करती है। आप भी इन चीजों को प्रैक्टिस करते हैं आप एक अच्छी कॉलोनी में रह रहे हैं सिक्योरिटी गार्ड्स है वहां पे तो उनको पे दी जाती है तो आपकी जो मंथली कंट्रीब्यूशन है उसमें से दी जाती है। इन वन आर द अदर वे वी आर गोइंग ऑन द सेम डायरेक्शन बट रीजन क्या है कि हम उसको चैनलाइज करके नहीं चलते। बात समझ आई है नहीं? ये था जी दोनों टाइप्स की पॉलिसिंग और इसके साथ ही एक आपका टॉपिक है क्रिप्टोकरेंसीज का वो मैं आपको पहले तो ईमेल करूंगा ना समझ आए तो बता दीजिएगा। क्लासेस अभी आपकी रहती है ना सबकी अदर सब्जेक्ट्स की सब रहती है मेरे पास आप में से जनरल साइंस एंड एबिलिटी वाले कितने लोग हैं जिनकी रहती है 1 2 3 4 5 बाकी लोग जो है इनका बाकी सारा सिलेबस कम्प्लीट है एनी वे उस पर मैं देखूंगा और जल्द ही वो थोड़ा बहुत सेशन अरेंज कर दूंगा। तो अब इसमें जितना हमने पढ़ लिया है इंक्लूडिंग इंस्टीट्यूशन जो मैंने बताए इसको साथ करें तो आपके ऑलमोस्ट रेडी हैं ये टॉपिक उसमें इंक्लूड करने वाले कर देते हैं एक दो दिन में तो इंशाल्लाह 100% पेपर सॉल्व हो जाएगा। एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग द क्रिमिनोलॉजी अजान लगे एक चीज और है एक आपका शायद आपने करंट अफेयर में भी ये टॉपिक पढ़ा हो कि ह्यूमन राइट्स और उसकी प्रोटेक्शन कैसे की जाए इसमें सिविल सोसाइटी और एनजीओस का क्या रोल है ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है सारा क्वेश्चन। हमारे जो ह्यूमन राइट्स है उनका एब्यूज कहाँ पे होता है अगर आप इंटरनेशनल स्टैंडर्ड में देखा जाए देखें तो इसमें कुछ रिलीजन बेस्ड इम्पोजिशन है जैसे हमारे लिए नॉर्थन एरियाज है या अफगानिस्तान है वहाँ पे स्पेशली रिलेटेड टू वुमेन मैंने डिस्कस किया था कि कुछ एक्स्ट्रा पाबंदियाँ लगाई जाती हैं तो उनको इंटरनेशनल लेवल पे अच्छा नहीं समझा जाता। दूसरा जो आपके वार एरियाज होते हैं
जहाँ पे आर्म कॉन्फ्लिक्ट अमंग द कंट्री आर विद इन द ग्रुप्स इन द कंट्रीज, जैसे ये ईरान की सिचुएशन है, जैसे आजकल ये मिस्र में चल रहा है, ठीक है, जैसे इससे पहले आपने अरब स्प्रिंग में देखा होगा, ये मतलब अरब गल्फ कंट्रीज के अंदर बहुत सारी तहरीकें उठी है, तो वहाँ पे जो है वो ह्यूमन राइट्स का एब्यूज होता है, ठीक है, या जिन कंट्रीज के अंदर ट्रू डेमोक्रेसी नहीं है, ठीक है, या यहाँ पे मोनार्की सिस्टम है, तो वहाँ पे क्या है कि बहुत सारे ह्यूमन राइट्स जो है उनको वायोलेट किया जाता है, तो इस इन चीजों को एड्रेस करने के लिए, और इसमें भी स्पेशल रेफरेंस जो है वो वुमेन और चिल्ड्रन का दिया जाता है, तो इसको एड्रेस करने के लिए सिविल सोसाइटी क्या किरदार अदा कर सकती है और एनजीओ क्या किरदार अदा कर सकती है। सिविल सोसाइटी में कौन से कौन आता है, आपका मीडिया आ जाता है, आपके लिटरेट पीपल आ जाते हैं, आपके इन्फ्लुएंशियल पीपल आ जाते हैं कि वो चीजों को हाईलाइट करें और इसको बाकी इंटरनेशनल लेवल के लोगों तक पहुंचाया जाए, सो दैट हम जो यूएन चार्टर है उस पर अमल करें। और एनजीओ जो है दे वर्क फॉर डिफरेंट कॉजेस, अब कुछ एनजीओ जो होती हैं दे वर्क फॉर द सॉल्यूशन ऑफ द प्रॉब्लम्स, लाइक हमारे यहाँ रूरल एरियाज के अंदर बहुत सारी एनजीओ वर्क कर रही हैं, कुछ एनजीओ लोगों को स्मार्ट लोन्स देती हैं, माइक्रो लोन्स देती हैं फॉर वन ईयर फॉर टू ईयर, कुछ एनजीओ जो हैं वो एजुकेशन को से रिलेटेड उन्होंने अपने स्कूल वगैरह बनाए हैं, फिर कुछ एनजीओ ऐसी हैं जो हमारे लिवलीहुड प्रोवाइड करती हैं एग्रीकल्चर सेक्टर में, लाइफ स्टाइल सेक्टर में, कुछ एनजीओ ऐसी हैं जो लोगों को मेडिकल सपोर्ट देती हैं, इसी तरह कुछ एनजीओ ऐसी भी हैं जिनको हम अच्छा नहीं समझते, वो लोगों को उनके राइट्स की अवेयरनेस प्रोवाइड करती हैं, जैसे ये जमीनाइज से रिलेटेड कुछ एनजीओ हैं जो कि जमीनाइज जस्टिस सिस्टम की बेटरमेंट के लिए, या जहाँ कहीं भी किसी कोर्ट में जमीनाइज के साथ भी किसी किस्म का जो है वो ज्यादती होने लगती है होती है उसको हाईलाइट करती, या वुमेन से रिलेटेड हैं कुछ, या कुछ जो है जो वुमेन राइट्स डिस्टर्ब होते हैं डिफरेंट एरियाज में उनसे रिलेटेड हैं, तो यहाँ पे इन सब की जो है वो डिटेल दी हुई है। फॉर एग्जाम्पल जो हमारी सिविल सोसाइटी क्या कर सकती है, इसमें सिविल सोसाइटी इसकी एडवोकेसी कर सकती है, एट डिफरेंट फोरम्स इसको रिप्रेजेंट कर सकती है कि ये जो है वो वायोलेशन ऑफ बेसिक ह्यूमन राइट्स हो रही है, मीडिया कंपेन्स चला सकती है, असिस्टेंस दे सकती है लीगल असिस्टेंस, और उसके बाद पब्लिक अवेयरनेस लोगों में क्रिएट कर सकती है। अच्छा एक और भी बात है यहाँ पे कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे साथ ज्यादतियाँ हैं लेकिन हमें पता ही नहीं होता कि हम उसको सफर करते करते सारे, तो स्पेसिफिकली विद द वुमेन विद द चिल्ड्रन, ठीक है, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम अपने ट्रेडिशंस अपने रिवाज समझ के लिए चलते हैं, लेकिन विद द चेंजिंग वर्ल्ड सिनेरियो बहुत सी चीज़ें चेंज होती हैं, तो एनजीओ अवेयर पीपल अबाउट दीज थिंग्स। इसी तरह मॉनिटरिंग ऑफ ह्यूमन राइट सिचुएशन, तो उसके बाद एनजीओ कैसे कर सकती हैं, एनजीओ जो है दे अस्यूम एन इंक्रीजिंगली इंपॉर्टेंट रोल इन प्रमोटिंग इंटरनेशनल लीगल प्रिंसिपल, दे वोकल रोल प्ले करती हैं इन प्रमोटिंग एथिकल ग्लोबलाइजेशन, के एवरीवेयर ऑल द थिंग्स टू गो अपॉन द साउंड एथिकल बेसिस, मॉनिटरिंग वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, सिमिलरली दे प्रमोट गवर्नेंस डेवलपमेंट ऑफ इंटरनेशनल लॉ, दे डू थिंग्स लाइक दैट। तो ये भी मैं चैप्टर उधर दे देता हूँ, इसको भी एक दफा पढ़ लीजिएगा, शायद वो ह्यूमन राइट्स का आपको नोट दे दें, तो आप इसमें से सिंपली लिखना ये है कि ह्यूमन राइट्स का अब्यूज किस किस तरह से होता है और कौन से एरियाज है जहाँ पे होता है, एरियाज मीन के जहाँ पे सर्टन सिचुएशंस मीट करती हैं वहाँ पे ह्यूमन राइट अब्यूज होता है, जैसे मैंने बताया वार प्रोन एरिया है, इकोनॉमिकली डिप्राइव्ड एरियाज है, या वो रिलीजियसली ऑक्युपाइड एरियाज है, उन एरियाज में क्या होता है ज्यादातर वायोलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स होती है, और उसके बाद उसमें एनजीओ का क्या रोल है, सिविल सोसाइटी का क्या रोल है, इसको भी आप देख लीजिएगा, मैं उनको कहता हूँ आपको इसकी भी कॉपी दे दें, तो आई एम श्योर कि अब आपका 100% पेपर सॉल्व हो जाएगा। इसके अलावा आप कोई भी चीज़ ऐसी हो जो आप डिस्कस करना चाहें या आपको किसी चीज़ से रिलेटेड आपको मेटीरियल चाहिए हो, तो यू पीपल कैन कॉन्टैक्ट एनी क्वेश्चन फॉर यू सर।
जी बोले सर, ये जो पुलिस का भी है और पब्लिक का भी है, इसको चेंज कैसे किया? पुलिस के पुलिस और पब्लिक के अंदर जो डिफरेंस है उसको देखिए, सबसे पहली बात मैं ये कहूंगा कि पुलिस वाले भी ह्यूमन बीइंग्स, फर्स्ट ऑफ ऑल दे शुड हैव गुड सर्विस। सबसे पहली चीज ये है कि पुलिस करप्शन करती है ना, बाकी सारे डिपार्टमेंट्स जो हैं वो करप्शन करते हैं गवर्नमेंट फंड से, पुलिस पब्लिक से करती है। हम पहली बात ये कि उनको अच्छी पे, सेकेंडली हम उनको जो है ट्रेन करें, और थर्डली हम उनके लिए जो SOPs हैं उसमें नो टॉलरेंस का इशू है कि अगर कोई भी बंदा किसी ऐसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व हुआ, देख लिया गया व्हिच इज अगेंस्ट द लॉ, तो ही विल बी रिमूव फ्रॉम द जॉब। तो ये तीन चीजें करें, चीजें बेहतर हो जाए। फैमिली बनाने से तो इंसान कभी खत्म नहीं होता। नहीं देखिए, बात ये है कि आपकी सैलरी जो है एक एज पर द रियलिटी। अब मैं आपको एक सिंपल सी एग्जांपल देता हूँ, आपके ब्यूरोक्रेट्स हैं या आपके सिविल सेक्रेटेरिएट के मुलाजिम हैं, दे आर टेकिंग अलाउंसेस अबाउट 2 or 3 folds ऑफ देयर पे। और इसके पीछे लॉजिक क्या है उनकी कि हम सुबह से रात तक काम करते हैं। अब एक पुलिस का जो कांस्टेबल है या एक जो है वो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर है, ये आल्सो वर्क सलाट। तो देखिए, यू हैव टू टेक द पे ऑफ योर वर्क। जब आप वर्क ज्यादा करेंगे, पे कम है, आपके एक्सपेंसेस पूरे नहीं होते, एक रियलाइज तो होना चाहिए। मेरा ये बहुत बड़ा यहाँ का कॉन्सेप्ट है, नॉट ओनली अबाउट पुलिस बल्कि सब नेटवर्क में, कि हमें लोगों को पे जो है उनके ग्रेड्स की बेसिस पे नहीं होनी चाहिए, रेदर एक नया रियलाइज मॉडल आना चाहिए कि जिसमें मिनिमम पे वो हो कि जिसमें कोई भी गवर्नमेंट मुलाजिम जो है वो अपनी लाइफ जो है वो एक रिस्पेक्टेबल वे में। आप लैंड ऑर्डर को हर तरह अप्लाई करें ना, हम में से कौन ऐसा है कि जो जो है वो हिडन वेज नहीं निकालता इन केस ऑफ प्रॉब्लम। तो हमने हर एक ने खुद को ठीक करना है। वही एग्जांपल है कि जिसमें बादशाह ने कहा सुबह हर बंदा इस हाउस में पानी डाल के जाए, तो सुबह हाउस खाली था, हर बंदे ने सोचा दूसरा डाल देगा मैं रहने देता हूँ। हर बंदा क्या आपको ठीक करे, 99% कैसे ही ना, अगर आप शर्म गैयान से पूछे ना कि पुलिस का आपके साथ क्या बिहेवियर, तो वो यही कहते हैं कि भैया ने बड़ा टॉर्चर किया। मैं बात वही कर रहा हूँ कि इसमें फिर देखें, आप सारी चीजों को ठीक कर लें, जब तक आप अपने पॉलिटिकल सेटअप को ठीक नहीं करेंगे चीजें ठीक नहीं। सर केपी के पुलिस को सर आप देख लें कि सर दिनों में ठीक हुई है, सर एक साल नहीं होने लगा, 6-7 माह में सर सारे का सारे वो ठीक नहीं है। मीडिया जो रिप्रेजेंट कर रहा है दैट इज डिफरेंट फ्रॉम द रियलिटी, वहाँ भी वही कुछ चल रहा है। ये जो प्रोसेस होते हैं ना नेशन बिल्डिंग प्रोसेस, इनको मेरी बात सुने, इनको इयर्स नहीं लगते, इनको सेंचुरीज लगते हैं। अब ये चीजें आहिस्ता आहिस्ता अवेयरनेस आएगी और अभी आगे काफी टाइम लेगा चीजों को इम्प्रूव होने में। और पहले से अगर आप आज से 20-25 साल पीछे चले जाएं तो सिचुएशन इज मच इम्प्रूव। तो ये हम जो कहते हैं ना कि फौरी ये करते हो जाए, तो देखिये किसी भी सिस्टम के अंदर, अब मैं आपको एक और बात यहाँ बताता हूँ जो मेरी ऑब्जर्वेशन, किसी भी डिपार्टमेंट में जो ओल्ड ऑफिसर हैं दे आर करप्ट, माजरत के साथ ओल्ड पुराने, और जो न्यू लोग आ रहे हैं दे आर वेदर ऑनेस्ट। अब देखिए मेरी बात सुनो, अब क्या होगा इससे, अब इनमें से कुछ जो उनकी तर्ज के वो बन जाएंगे, कुछ अच्छे बनेंगे। तो इस प्रोसेस में लेकिन मेजॉरिटी जो है दे आर ऑनेस्ट जो न्यू लोग आ रहे हैं, ठीक है। उसकी रीजन क्या है, उसके पीछे मैं आपको एक रीजन देता हूँ कि आप आज से 15 साल पीछे चले जाए तो गवर्नमेंट ऑफिसर की तनख्वाह बहुत थोड़ी थी और आज बहुत अच्छी पे है, इवन गवर्नमेंट सेटअप में ऑफिसर्स की पे अच्छी है,
और उससे ओवरऑल सिचुएशन में बेहतरी आई है, ओवरऑल जो सिचुएशन है वो बेहतर हुई है। तो मेरे कहने का मकसद यह है कि ये एक लॉन्ग प्रोसेस है, इट विल टेक टाइम चीजों के बेहतर होने में। आप देखिए, पहले आपके पास एक बैंक होता था नेशनल बैंक, दूसरा होता था मुस्लिम कमर्शियल बैंक, दो तीन, तो लोगों के साथ उनकी डीलिंग कैसी थी? ह्यूमिलेट। नेशनल बैंक में आज भी ऐसी है, ठीक है, लंबी लाइन्स ये वो, लेकिन आपकी जितने भी प्राइवेट बैंक है उनके बड़ा स्टडीज भी है। इसी तरह इन इन डिपार्टमेंट्स के अंदर इन जो है वो चीजों में भी बेहतरी आएगी, बट इट विल सम टेक सम टाइम। एक तो ओवरऑल कंट्री की इकोनॉमिक सिचुएशन बेहतर हो रही है, फैसिलिटीज बढ़ रही है, टेक्नोलॉजीज आ रही है, ठीक है, फिर इवन जिस तरह पहले करप्शन होती थी सरेआम, अब वो नहीं है, अब चीजें बहुत कम हो चुकी हैं। तो इसमें जो ट्रांसपेरेंसी है कि चीजों का बेहतर होना है, इट विल टेक टाइम। मैंने अभी एक एग्जांपल दी है कि आप बेशक यूएसए को उठा के देख ले आज से 150-200 साल पीछे, दैट वाज द सेम, ठीक है, लेकिन उस वक्त भी हमारी क्वेस्ट पूरी नहीं होगी। पूरी इसलिए नहीं होगी कि जो लोग आज एडवांस्ड हैं, लर्न हैं, वो इससे भी कहीं आगे चले। समझ आ गई बात? फॉरेन आप कुछ चेंज कर सकते, इट टेक्स टाइम फॉर चेंजेस। दैट इज एक बंदा तो होना सर, कोई ये कह सके थे कि नहीं ये हमें फोरम से इंसाफ मिल गया है, सर एक बंदा भी नहीं आपको ऐसा मिलेगा जो कहेगा कि मुझे इस फोरम से इंसाफ मिल गया। सर मैं बात वही कर रहा हूँ कि जब सारे उस तरह के हों तो एक क्या करेगा। सर एक इंसाफ का महत्व ठीक हो जाएगा, सारा कुछ ठीक हो जाएगा। हर महकमा यही कहते हैं फिलहाल ठीक हो सारा कुछ। मेरा वैसे ना लायक से ना जजेस से कोई ताल्लुक नहीं है, पर वैसे बात कर रहा हूँ कि हर जगह यही कहा जाता है फिलहाल ठीक हो जाए सारा कुछ। तो मैं ये कहता हूँ आप खुद ठीक हो जाए सारा कुछ, आस्ता आस्ता हो जाए, हर बंदा अपने आप को ठीक कर ले, चीजें ठीक हो जाए। इसमें यह आप पंजाब पुलिस की वेबसाइट देख लें, फेडरल पुलिस की, इस तरह की वेबसाइट्स, उनसे आपको डाटा मिल जाएगा। पहले आप वो JWP देखें, JWP में देखें, इस पे आर्टिकल आए होंगे इस साल में, दो तीन चार आर्टिकल क्रिमिनोलॉजी के आते हैं। कौन ले रहा है रेगुलरली JWP? उसकी फेहरिस्त में देख लें, क्रिमिनोलॉजी के दो तीन टॉपिक आए हो। सर सितंबर में उन्होंने अपना एनुअली सर को प्रिंट करते हैं एक मैगजीन क्रिमिनोलॉजी पे, सब ऐसे वगैरह होते हैं थोड़े इसके अंदर जो आर्टिकल लिखा है आर्टिकल के अंदर सारे रेफरेंस, मैंने आपको खुद बना देना था, असल में मैं बहुत ज्यादा बिजी हूँ और काम हो रहा हूँ। जो स्टैटिस्टिक्स उसमें वो कोई बंदा देता है, स्टैटिस्टिक्स के साथ अथेंटिक सोर्स लिखा हो, ठीक है, कोशिश करें दे दें अगर एग्जैक्ट याद है। अगर एग्जैक्ट सोर्स नहीं याद तो रॉन्ग सोर्स मत कोट कीजिएगा, रहने दें, ना करें सोर्स कोट कहीं पर भी, इस्लामियात के अंदर, ठीक है, और इस्लामियात में आयत ना लिखिएगा, आयत का तर्जमा लिखिएगा, आयत लिखेंगे तो ज़ेर ज़बर की भी गलती हो जाए तो वो गलत कंसीडर किया जाएगा। जरूर लिखने तर्जमा लिख दें केला, हाँ मेरे ख्याल में ना लिखे, बाकी आगे जिस तरह आपके टीचर है। सर एक दिन वैसे साहब हम आ रहे थे कि पहले एक दोस्त ने ना इस्लामियत का पेपर अटैम्प्ट किया, उन्होंने आया था उर्दू में कर दिया, कोई भी चीज जो आप किसी ऑथेंटिकेटेड सोर्स से लेते हैं उसका सोर्स अगर आपको याद है एक्चुअल सही फिगर, फिर उसको आप दोनों
कॉन्टेंट की वायोलेशन तो नहीं है से और से है, तो फिर उसके साथ ऐड करते हैं, ठीक है? रेफरेंस नाम भी हो तो कोई इशू नहीं है। रेफरेंस किसी भी चीज का अगर एग्जैक्ट याद है जो लिखना है, अपने पास से नहीं लिखना। वो हमारे यूनिवर्सिटी में अक्सर लोग पहले किया करते थे ना, आर्टिकल लिखा उसमें ऐसे ही अपने पास से लफ्ज डाल दिए फलां का रेफरेंस। तो अब रेफरेंस वगैरह चेक करते हैं, देना है तो सही नहीं तो ना। हदीस उर्दू में नहीं, हदीसें भी सारे अरबी में है, आपने उर्दू तर्जमा किया होगा। तो कुरान मजीद की आप आयत भी लिख रहे हैं, उसका भी ना दें आगे सूरत का नंबर या सूरत का नाम आयत नंबर ना लिखें, सिंपली लिखते अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, कोई फर्क नहीं इसका मफहूम यूं है। आप अपने अल्फाज में भी लिख सकते हैं लेकिन साथ में वर्ड ऐड करते हैं जिसका मफहूम यूं है। इस्लामियत वैसे इतनी मुश्किल नहीं होती सी एस एस की यार। इस्लामियत तो आप, मैं कहता हूँ बगैर पढ़े पेपर दे दें उसका, उसमें क्या है? मैंने बगैर पढ़े दिया था इस्लामिया। नहीं मेरी बात कोई और नहीं, मुस्लिम है ना, जब मुस्लिम है तो वो चीजें सारी तो आपने पढ़ी हुई है, क्या नहीं हुआ है उसका? अरे इस वर्षे को वाला क्लास में के गीदा के ऊपर अकली और नकली लाइन थी। हां सर, अकली में आंसर क्या देंगे, नकली में आंसर आप पान पान को नोट कर देंगे, आप नोट कर देंगे। देखिए अकली दलाल, देखें अकली दलाल में बहुत सी ऐसी चीजें हैं। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ना, उनके दौर में एक नया फिरका बना था दहरिया फिरका। दहरिया कहते थे कि हर चीज खुद चल रही है, कोई उसको चला नहीं रहा। तो इमाम साहब उसके साथ मुकालमे के लिए कहीं जा रहे थे तो थोड़े से लेट हो गए। वो इमाम साहब से कहता कि आप लेट क्यों आए? फरमाने लगे कि गड़बड़ हो गई। कहता क्या गड़बड़ हो गई? फरमाने लगे कि मैंने इधर आना था कश्ती से पार दूसरी तरफ समंदर से कश्ती के जरिए, कश्ती कोई ना आई, फिर अचानक एक वाकया हुआ। कहता क्या वाकया हुआ? कहने लगे एक दरख्त खुद खुद गिरा, वहां पे आरा आया खुद खुद, उसने दरख्त को चीरा, दरख्त को चीर के उसके जो है वो तख्ते बनाए, फिर हथौड़ी और कील आए, खुद ही उसके अंदर लगते गए, कश्ती बन गई, खुद ही उसमें पतवार पड़ गया और कश्ती से मुझे आवाज आई कि इसमें बैठ गए, तुमने दूसरी तरफ जाना है। मैं बैठ गया इधर आ गया। कहता इमाम साहब ये क्या आप कह रहे हैं, इज इट पॉसिबल? तो इमाम साहब आगे से फरमाते हुए वो अल्लाह के बंदे, एक कश्ती खुद नहीं बन सकती तो ये कायनात का इतना बड़ा निजाम कैसे खुद चल सकता है? ये है अकली दलाइल। दूसरी बात कि आप देखें कि ये कायनात का जितना निजाम चल रहा है, दिन है रात है, कभी दो दिन इकट्ठे आए, कभी दो रातें इकट्ठी आई। आप देखिए इंसानी अकल के अंदर बहुत सी गलतियां होती हैं। आपने रेलवे के कितने कितने ट्रैक बनाए, फिर भी ट्रेनों के हादसे हो जाते हैं। आपने कितने कितने एडवांस टेक्नोलॉजिकल सिस्टम लगाए हुए हैं, फिर भी चीजें आपकी क्रैश करती हैं, आपके जहाज तबाह होते हैं, ठीक है? लेकिन आप नेचर का निजाम देखें कि कब से ये दुनिया बनी है, सूरज चांद सितारे अपने अपने मदारों में गर्दिश कर रहे हैं लेकिन कभी किसी को जरूरत नहीं हुई को वो दूसरे से टकरा गया। और ऐसा कुछ हो, अगर ऐसा कुछ हो तो दुनिया तबाह हो जाए। तो इट मीन देयर इज सम अथॉरिटी बिहाइंड ऑल दिस। तो ये है अकीदा, अकीदा तौहीद। आप देखें क्या आपने एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पे जेनेटिक इंजीनियरिंग पे पाबंदी लगा दी हुई है ह्यूमन बीइंग के लिए? किस लिए? कि डिस्प्यूट्स पैदा ना हो, किसी भी शख्स का आइडेंटिकल पर्सन ना बन जाए। आप इंसान के लिए इतनी यूनिकनेस बना रहे हो, आप इंसान के लिए इतनी यूनिकनेस क्रिएट कर रहे हो, तो इस कायनात के पीछे भी तो कोई यूनिकनेस है। जितने मर्जी अपनी दिलाए दे, तो वो सब्जेक्ट है जो बगैर पढ़े जिसका पेपर देना चाहिए।
एनी अदर क्वेश्चन? कोई क्वेश्चन नहीं, ठीक है जी। इंशाल्लाह जनरल साइंस एंड एबिलिटी में मुलाकात होगी, दिल की रहती है। अच्छा जनरल साइंस एंड एबिलिटी में जिसने मेरे सारे लेक्चर लिए हैं वो है आपके से? चार लेक्चर हुए उसमें सारे, या चार नहीं काफी लंबी है बड़े सारे मेरे पास, चार तो नहीं बात सारे हो गए, काफी ज्यादा हो गए। सर अब और कोई आपने कुछ छोड़े हैं या सारे लिए हैं पिछले? कल परसों वाला छोड़ा है आपने, उससे पीछे जो लेक्चर आपने लिए आपको पता है मैंने क्या क्या पढ़ाया है? मुझे एक पेज पे लिख के दे दे, मैं उधर ऑफिस में बैठा अभी दे दीजिए ताकि नेक्स्ट में शेड्यूल बना लूं, दो तीन ग्रुप्स इकट्ठे कर दिए ना। ओके थैंक यू। Thank you.